एक हरी भरी जंगल की सुबह थी। छोटा सा राहुल अपने पापा के साथ घूमने आया था। तभी उसे एक आवाज सुनाई दी, फूं फूं। राहुल ने देखा एक नन्हा हाथी झाड़ियों में खड़ा था। वह उदास लग रहा था। राहुल ने धीरे से पूछा, क्या हुआ तुम्हें? नन्हे हाथी ने सूंड हिलाई। वह रास्ता भूल गया था। राहुल को दया आई। उसने प्यार से हाथी का हाथ पकड़ा। डरो मत, मैं हूं ना, राहुल ने जंगल में आवाज लगाई। थोड़ी देर बाद मम्मी हाथी आ गई। नन्हा हाथी खुश हो गया। उसने राहुल को गले लगा लिया। मम्मी हाथी ने सूंड उठाकर आशीर्वाद दिया। राहुल मुस्कुराया। दोस्ती और दया सबसे बड़ी ताकत है। सीख, प्यार और मदद से हर Thanks for watching. If you love our video, do like, share, and subscribe and stay connected for new videos.